Good evening, ladies and gentlemen. The ladies' event honors the achievements of women who rose through barriers, set standards in society, and did not succumb to oppressive notions, becoming the first women to excel in their respective fields. Aaj ke is avsar par oppressive notions, becoming the first women to excel in their respective fields. Oppressive notions, becoming the first women to excel in their respective fields. Oppressive notions, becoming the first women to excel in their respective fields. Oppressive notions, becoming the first. Honorable President, Shri Ram Nath Kovind, dignitaries, women achievers, my ministry officials, and of course, Mrs. Kovind, the first lady, the first lady of India. And it is a proud day for us. It is a proud day for us when we have gathered to felicitate women who have come first in their respective fields. The tireless journey of these exceptional women to be the first is a testimony of hard work and passion. These women have ventured away from the tide, broken the glass ceilings, and have left an indelible mark for generations to follow. Our government is committed to provide a conducive environment for the well-being of women. Efforts have been made to instill women with positivity so that they can contribute in nation-building, innovation, and inclusive development. The sustainable goals of gender equality and women's empowerment lay a strong foundation and seek to change the course of the 21st century. And our government is striving to build a cohesive society where women contribute and become agents of change. India is headed to record a double-digit growth. It is important to recognize the channel of growth and key reform areas. Encouraging women entrepreneurs in accelerating economic growth is indispensable. A recent report by the World Bank says that India can grow significantly if more women participate in the product line of the Indian economy. I firmly believe that women across all avenues can bring positive change, and we can do anything. As we have gathered to acknowledge the phenomenal contributions made by you all, I would like to invoke the words of the Honorable APJ Abdul Kalamji. Empowering women is a prerequisite to creating a good nation. When women are empowered, society with stability is assured. The empowerment of women is essential as their value systems leads to the development of a good family, society, and ultimately a good nation. During the year 2017, the Ministry of Women and Child made tremendous strides with the approval and launch of the National Nutrition Mission, for the first time concentrating on making our pregnant women, women who have just had children, and young children nutritionally able. We have had a pan-India expansion of Beti Bachao, Beti Padhao, which is one of the biggest successes of this government. In fact, we have, when the Prime Minister conceived this program of Beti Bachao, Beti Padhao, India stood at a dismal average of below 900 women per 1,000 men. And in some areas, it was down to 700. The Prime Minister was insistent that this be our first program in his government. And now almost 3 years have passed, and I'm happy to tell you that we have achieved a miracle. And that is that on an average, we are 930 women per 1,000 men, gone up from the 800s, the low 800s, which means an entire society change. Women, girls are not getting killed anymore, which means that we have changed the parameters, not only of people's thoughts, but vyavastha ko hum logon ne badal diya, jisse dar ke log apne ladkiyon ko marte the. It is a great achievement. We have launched the Mahila Shakti Kendra scheme and a large number of measures for the promotion of safety of women and children. I request each one of you to come forward and advocate our ongoing scheme so that we can tell many more women.
I'm grateful to you, sir, for agreeing to host this program and to have these exceptional women for the prestigious at-home ceremony at Rashtrapati Bhavan. Their achievements are truly an inspiration. I salute each one of you. Your journey and phenomenal contribution have left a legacy for generations to come. We need to channelize our efforts to enable positive change for women and fuel the momentum of growth. Again, I would like to thank the Honorable President and the First Lady for being gracious enough to have us all here. And to make many of you will remember this day for perhaps the rest of your lives. Thank you for coming. लेडीज का हौसला बढ़ाने के लिए माननीय मंत्री का बहुत बहुत धन्यवाद. All the achievers have incessantly strived to set indomitable standards, and it will be an honor to hear from some of them, their inspirational stories. I would now like to invite our first speaker, Deepa Malik, the first woman to win a medal at the Paralympics. President, sir, Minister, ma'am, Menaka Gandhiji, dignitaries, and fellow achievers, thank you so much for honoring me with this prestigious award. It is indeed a huge moment for me. I have been very passionate about my goals right from the beginning, and I have not allowed my disability to take that away from me. Discovering my abilities beyond my disabilities has always been my guiding principle. There was a time when I was emotionally distressed, disturbed, confused as to how and what will I be able to give to my daughters. Initially, there was a lot of social stigma, taboos, and stereotypes which surrounded my physical condition. I certainly did not want my disabilities to describe me and be my identity. I wanted to create a new identity and be a good mother for my daughters. I'm happy to share that my motherhood and womanhood became my strength to recover and reclaim my life as an abled person with a lot of passions and hobbies. My determination paid off, and thanks to my consistent hard work, I was able to bring home the first ever female Paralympic medal for my country in 2016. Not too long back, I was here and I received my Padma Shri from the Honorable President, and sometime back I also became the recipient of the Arjuna Award and the President Role Model Award. I would like to sincerely thank the government for giving me these opportunities and enabling me to continuously win and achieve victories one after the other. I make a sincere appeal to all the women to come forward and take interest in these new policies and schemes that have been created to enable, empower, and support the dreams of women. It is very important for us to not only create opportunities for ourselves, but also for other women around us. Create them, erase excuses, and follow your heart. Put in a little bit of hard work and consistency there. And yes, you can achieve anything under the sun. I once again thank you for giving me this opportunity to meet several inspirations under one roof. It definitely has given me much more enthusiasm to put in more for my forthcoming competitions. And now I would like to invite a very beautiful woman, Nicole Faria,
who became the first ever to bring home the crown of Miss Earth for us. Nicole Faria, ladies and gentlemen. Good evening, Honorable President, Honorable First Lady, respected Menakaji, respected dignitaries, ladies and gentlemen. Firstly, let me say I'm so proud to be receiving this award. I had an illustrious journey since the beginning. I stepped foot into the world of fashion as a 13-year-old and professionally as a 15-year-old. I was fortunate to receive the right guidance through the initial phase of my career. 2010 was an eventful year. I won the title of Miss India South, Miss India Earth, and was crowned with utmost glee as I was the first and currently the only woman from India to bag the title Miss Earth. Post my win, I was offered many fascinating projects in Bollywood, European cinema, and campaigns. I was an interesting part of fashion magazines and shot for many popular brands, designers. I'm rightfully aware of my responsibilities as Miss Earth and execute them with full zest. I have been associated with many philanthropic projects across the world and give my undivided attention towards social good. I advocate the International Children's Heart Foundation, promoted a greener and cleaner future, I Am Plastic-Free campaigns, Save the Tiger and Save the Elephant campaign, among others. I had also played a pivotal role in restoring Bangalore's lakes, which have dwindled in the past 30 years from about 270 to 300 to now about 80 due to industrial development. I would like to thank the government of India for recognizing my achievements. And I pledge to discharge my responsibilities with due diligence. I love my country and I'm proud to be Indian. Jai Hind. Our next speaker is Upasana Taku. She is the first lady to pay bills, mobile bills. Honorable President, Honorable First Lady, respected Minister Ma'am, dignitaries, and my fabulous First Ladies, it's an absolute pleasure to be here. And I'll just correct Nicole a little bit. My name is Upasana Taku. I'm the first woman to lead a payments company in India. Platforms like the one I'm standing on today provide the required push that I believe millions of young entrepreneurs are looking for. These are entrepreneurs in remote parts of India who aspire to create products which will impact a billion Indians. While working in the US, I was exposed to several cutting-edge financial technologies, and I dreamt that why shouldn't India be a cashless India? An India where millions of Indians not only can pay, but can get loans, buy insurance, as well as manage their wealth from a very simple mobile phone, a mobile phone that almost every Indian today has. I moved back to India in 2008 to make my dream of a digital India come true. Together with Bipin Singh, my co-founder, we launched the first mobile wallet of India, MobiQuick, in 2009 from the very humble beginnings of my living room. Today, MobiQuick impacts 260 million Indians who pay via a very simple MobiQuick app on their phone.
MobiQuick is a payment method which is accepted by 3 million retailers in India. This is more than the number of retailers even Visa and MasterCard have reached. We are honored and very proud to be a part of the cashless revolution of India, started by the Government of India. I believe that I was able to achieve my dreams because of three major reasons. First and foremost being the amazing conviction and confidence instilled in me by my parents. Second, the exposure to business giants in the financial services space that I got while working. And thirdly and most importantly, the amazing environment provided by the Government of India to budding entrepreneurs. It is really very easy to start a startup in India now. I would like to express my gratitude and thanks to all the stakeholders who have helped me build MobiQuick since 2009 till date. It's been almost 9 years. I'm truly thankful to everyone who made it possible for me to be here today. Thank you very much. And now I would like to invite our next speaker, Ms. Ira Singhal. She is the first differently abled person to top the UPSC civil services exam. Good evening, Honorable President, sir, respected ma'am, and other dignitaries. I'm extremely thankful and wish to extend my deepest gratitude to the Honorable President and the Ministry of Women and Child Development for making me a part of this exalted extended family. I was recruited in the 2015 batch of Indian Administrative Service and was the first and only person differently abled person to top the UPSC civil services examination in the general category. Indeed, we are first. We possess the power to lead from the front. With a lot of positivity, enthusiasm, and zeal, we all tread our paths. But at the same time, I feel that it is equally important for all of us to ensure that we move ahead together and build an inclusive society. I would like to applaud the efforts of the Government of India towards transforming the lives of the differently abled and putting together a cohesive society with a strong foundation. The Ministry of Women and Child Development is also doing remarkable work in building a safe environment for our women and nurturing our children. I, being an IS officer, pledge to take due diligence in the administrative proceedings and will work as part of the government to promote social good. Let's all channelize our inner conscience by mobilizing efforts to make India an empowered nation. Thank you and Jai Hind. And now I would like to invite our next speaker, who has a very interesting profession. She was the first detective of India. First women detective. Mananiya Rashtrapati ji, Mantri Meneka Gandhi ji, और मेरी सभी सहेलियां जिनको फर्स्ट महिला करके जो अवार्ड मिला है और मुझे भी इस उपहार में शामिल किया है, इसके लिए मैं सबका आभारी हूँ. मैंने जब ये प्रोफेशन चुना तभी लोग बहुत हंसते थे कि कोई दूसरा प्रोफेशन नहीं मिला क्या, लोगों का घर क्यों बिगाड़ रही है. लेकिन जब मैंने स्टार्ट किया और उसके बाद पता चला कि लोगों की एक जरूरतमंद चीज बन गई कि डिटेक्टिव होना. हर घर ऐसे है कि जहाँ कुछ प्रॉब्लम नहीं है, शादी तय होती है तो लोगों को लगता है कि पति पत्नी को पति पत्नी के बारे में जाने. पति लेट घर पे आता है तो पत्नी को डाउट होता है कि उनका कहीं बाहर अफेयर है क्या. स्कूल कॉलेज में जाने वाले बच्चे होते हैं, उनका कुछ अलग प्रॉब्लम्स होता है कि वो कहीं बुरे चुंगल में फंस गए हैं क्या. तो ऐसे अलग अलग क्षेत्रों की जान पहचान मुझे होने लगी. मैंने कहीं कोर्स नहीं किया है, ये सब कुदरती देन है क्योंकि डिटेक्टिव इज बॉर्न नॉट मेड. और 25 साल मेरे करियर को हुए है. आज मैंने 75,000 के ऊपर केसेस किए. एक छोटा सा एक मैं आपको उदाहरण देती हूँ कि लोगों को लगता है कि डिटेक्टिव ऐसा होना चाहिए, लेकिन डिटेक्टिव आमतौर पर आप जैसे लोगों को मिल जाएगा तो फिर लोगों को पता नहीं चलेगा कि ये डिटेक्टिव है और कुछ जानकारी ले रहा है. तो इसके लिए उसने हैट डालनी चाहिए, सिगरेट स्मोकिंग करना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए. और बहुत गमती मजे सिर्फ किससे हमारे पास आते हैं कि एक ओल्ड पर्सन मेरे को मिलने आए थे, बोलते आजकल मेरी वाइफ दिखने में बहुत अलग लग रही है और मुझे ऐसा लगता है उसका बिहेवियर कुछ चेंज हुआ है. गवर्नमेंट सर्वेंट है, बहुत सारी प्रॉपर्टी उन्होंने उनके नाम पे कर दी थी, उनको डर था मन का.
कि कहिए और के चक्कर में नहीं है. हमने जब वो दो तीन डिटेक्टिव के पास, मेल डिटेक्टिव पास के गए, उनका सेटिस्फेक्शन नहीं हुआ. फिर बोले कि आप लेडी है, आप जरा मुझे मेरा केस सॉल्व करके दीजिए, मुझे बहुत शक हो रहा है. फिर मैंने उनके साथ दोस्ती की, वो बार बार ब्यूटी पार्लर जा रही थी अपने को खुद अच्छी ये करने के लिए. और मैंने जब उनसे बात की कि आप कितनी अच्छी लगती है, तो बोलते आजकल क्या है, यंग जनरेशन में लड़कियां बहुत बूढ़े लोगों के पीछे पड़ती है, इसके लिए मैं अपने आप खुद को अच्छी करती अच्छी रखती रखना चाहती हूँ. तो ऐसे अलग अलग टाइप के किस्से आते हैं. आपने मुझे यहाँ बुलाया, सम्मानित किया, इसके लिए मैं आपके आभारी हूँ. मेरी बात करिए अंशु जी. I'm truly humbled, the Honorable President of India, respected ma'am, ladies and gentlemen, to be able to speak a few words among such august company today. Nowadays, there are hardly any fields where women aren't showing their mettle and proving themselves. When I started mountaineering, almost everyone around me were skeptical of my choice, especially because of my gender. But I've always had complete belief in my abilities. So the thought that I'm disadvantaged because of my gender, it never crossed once in my mind during all those years of struggle. Though people had reservation, I went ahead and climbed Mount Everest 5 times, doing double ascents 2 times in a single season, and made a new world record in mountaineering. All these climbs were done in adverse weather condition, ignoring dangerous warning signs, which brought me many times close to death. Having gone through all these profound experiences, I would like to share what I have learned and experienced with many others. The most important thing is that I never gave up and never stopped. It is now my cherished dream to lead a woman, all-woman expedition to summit Mount Everest in the near future. And with all of your help and blessings, I hope to make this dream of mine come true very soon. When I started climbing, mountaineering and adventure sports were relatively unknown. But things have changed now. I'm happy that government has also declared 2018 as Adventure Tourism Year. I would love to see mountaineering and adventure sports promoted in far-reaching manner throughout the country, as it inculcates great discipline and self-knowledge. Thank you, and Jai Hind. Now I would call Chavi, the head of the village council, with an MBA. Thank you. Maniya Rashtrapati Mahode, Honorable First Lady, Honorable Minister Srimati Menaka Gandhi Ji, event mein aayi ladies aur anya distinguished guests even media persons ko mera namaskar. Mujhe sammanit karne ke liye dhanyavaad. Saath hi mere saath sammanit hone wali sabhi ladies ko bahut bahut mubarak. मैं राजस्थान में जयपुर के पास स्थित सोडा गांव से हूं, जहां मैं सरपंच हूं. मैंने दिल्ली से ग्रेजुएशन और पुणे से एमबीए करके कॉर्पोरेट सेक्टर में कार्य किया. 2010 में मेरे गांव के बड़े बुजुर्ग मेरे पास आए और बोले कि बेटी, गांव को आपकी जरूरत है, गांव में सरपंच का चुनाव है और आपको लड़ना है. तब मैंने अपना जॉब छोड़कर गांव वापस लौटने का फैसला किया, सरपंच का चुनाव लड़ा, गांव की सरपंच बनी और गांव के लिए काम करना शुरू किया. मेरे गांव में पीने का पानी उपलब्ध नहीं था एवं भूजल भी काफी दूषित एवं खारा था.
सबसे पहले हमने हमारे गांव के तालाब की खुदाई की, जिससे बरसात का पानी इकट्ठा हुआ और लोगों को पीने के पानी से लेकर खेती के लिए पर्याप्त पानी मिलने लगा। गांव की तस्वीर थोड़ी सी बदली और गांव में फाइनली खुशहाली आने लगी। मेरा मानना है कि हम जैसे शिक्षित लोगों को शहरों और गांव के बीच में जो अंतर है उसे पाटने के लिए आगे आना होगा, तभी जो भारत और इंडिया के बीच में जो डिवाइड है या जो फर्क है उसे हम सही रूप में मिटा सकेंगे। मुझे सरकार के अलावा सरकार के बाहर से भी काफ़ी मददगार लोग मिले जिन्होंने आगे आकर मेरी काफ़ी मदद की। आज कोशिश हम सबको, आप और हम सभी को यही करनी है कि कैसे एकजुट होके मिलकर जो वर्तमान सिस्टम को और उसकी जो स्थिति है आज की तारीख में उसे हम कैसे मिलके बेहतर बनाएं। इसके लिए हमें मिलके, मैं रिपीट कर रही हूँ, दोहरा रही हूँ, मिलके काम करने की ज़रूरत है और कोशिश हमें यही करनी है कि जो वंचित लोग हैं उनकी आवाज़ बने हम, जिससे कि जो हमारा संविधान है उसके मुताबिक सभी को बराबरी का अवसर ज़रूर मिले। ऐसे पुरस्कार और सम्मान से ऑफकोर्स काफ़ी प्रोत्साहन मिलता है, उसके लिए फिर से शुक्रिया। मैं अपने घर के बुजुर्गों से भावनात्मक तौर पर बहुत गहरे से जुड़ी रही हूँ और आज जो भी हूँ उसमें उनका बड़ा योगदान है। मेरे इस सम्मान में मेरे गांव वालों का भी बड़ा योगदान है, जिन्होंने विकास के लिए मेरा कंधे से कंधा मिलाकर साथ दिया। एक बार फिर से मैं भारत सरकार और विशेष रूप से महिला एवं बाल कल्याण मंत्रालय को धन्यवाद कहना चाहूँगी जिन्होंने आज मुझे भी इस बीच आप सबके बीच चुना। इसके साथ आप सभी का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। अब मैं चाहूँगी कि हमारे बीच मिस मंजू, जो फर्स्ट वुमन कूली हैं, वो यहाँ पर आके दो शब्द कहें। मैं छू थोड़ी अनपढ़ फड़ी लिखी नहीं छू, मैं अनपढ़ छू, फड़ी लिखी छू नहीं। मारा गांव च सुंदरपुरा, तहसील च फुलेरा, जिला च जयपुर। मारा पति च साल पहले खत्म होगा, तो पति खत्म हो या पाच, मारा गर्म ऐसी स्थिति होगी, पीने का तो पानी नहीं, खाने का आटा नहीं, बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसा नहीं, तो बेटी बेटा खाने देखूं तो मेरी हालत खराब, घर खाने देखूं तो मेरी हालत खराब। ए भाई लोगा को बोलू, भाई लोगो मारी क्या टाइम पास होली। भाई लोग बोले बहन रोना मत, हिम्मत रखना, हिम्मत रखे और मारी साथ जयपुर चलना। तो मैंने भाई जयपुर लेके आया, तुम्हारे 173 आदमियों में प्रेसिडेंट जैसू बात कर यार, भाई मारी बाण भी कुड़ी को काम कर सकते नहीं कर सकते, तो भाई लेडीज काम क्यों नहीं करे, लेडीज घर में घास का बारा काट रहे ने चराओ, तो बेही मेहनत का काम स्टेशन का कुड़ी का काम छे। तो मैं जयपुर आई तो 5 सालों का मन कुड़ी का काम जयपुर में करता स्टेशन जंक्शन पर। शुरू शुरू मैंने 2 बैग खंदा पर टांग दिया, 2 बैग सर पर टांग दिया, तो मार में खुद में 30 किलो वजन, 30 किलो वजन सामान में। तो मैं सामान ले जा और पेशेंटर का हाथ जोड़ में सामान मेल दिया, बाहर से कूड़ी का काम नहीं हुआ। तो मैं दोबारा कमरा का मालार में रोने लग गई। तो मैं ऐसा बोली, भाई मैं तो पहली मन तो धंधा बताओ, फिर स्टेशन नहीं जाऊ, 1 लंबर कौन सा, 2 लंबर कौन सा, 3 लंबर कौन सा, 5 लंबर कौन सा, 6 लंबर कौन सा। मैं भाई लोगा को सबको प्रार्थना करी, भाई मन ऐसा बताओ मैं ने तो आ जाऊ चेन्नई वाली गाड़ी कौन सा लंबर पर आवली, बम्बई सुपरफास्ट कौन सा पर आवली, आपने इंदौर की गाड़ी कौन सा पर आवली। तो मैं 6-7 महीना तीन आकर साथ साथ में हमारी ट्रेनिंग ली गई। तो एक पेशेंटर का मैं सामान उठाया, अमन छड़ना तो एवन का सामान में लेगी स्लीपर में, अभी जानू कौन स्लीपर का कौन सा चे, एवन कौन सा चे, चल्लू कोच कौन सा चे,
सामान पेशेंद्र का ले जाकर तार दिया। वे बोले बेटा मैंने तो एवन कोच में जाना। मैं बोली भैया मैं अनपढ़ चुप पढ़ी लिखी नहीं, मैंने आप लोग बता दियो तुम्हें आपका सामान डब्बा में रखे हूं। अबे शीट नंबर बताओ है तो मैं शीट नंबर जानू कौन, 6 नंबर कौन सी शीट से, 7 नंबर कौन सी शीट से, मारा तो सब बराबर में नहीं जाऊं। तो वे बोले बेटा आपको कौन भर्ती कर दिया? मैंने भर्ती कोई भी नहीं करा, हमारी मजबूरियां साथ में चे, मैं हमारी बेटी बैठा के लिए मैंने एक वजन का काम ठाना पड़ रहा है, मतलब हमारे लिए बस का नहीं, पर बस का क्यों, दो बेटी एक बेटा के लिए मैंने बहुत वजन ठाना पड़ रहा है। मैं माननीय राष्ट्रपति जी से गुजारिश करती हूं कि वे आए और अपने विचारों से हमारा मार्गदर्शन करें। भारत के वीमेन अचीवर्स के सम्मान हेतु ये जो कार्यक्रम आयोजित किया गया है उसमें प्रमुख रूप से उपस्थित केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री श्रीमती मेनका गांधी जी, यहाँ पर उपस्थित सभी विमेन अचीवर्स और गणमान्य अतिथियों, राष्ट्रपति भवन में आप सभी विमेन अचीवर्स का मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ। आप सबके हमने यहाँ तक पहुँचने के जो आपके अनुभव हैं उनको मैंने सुना और आप सब लोगों ने भी सुना। मुझे लगता है कि सभी विमेन अचीवर्स की एक अपनी अलग कहानी है। जो हमारी बेटी मंजू जो सबसे बाद में जिसने अपने जीवन की कहानी कही, नॉर्मली आप सबकी बातों को सुनकर के मैं कभी इतना इमोशनल नहीं होता हूं, लेकिन आज सबके जो आपके अनुभव सुने और उससे लगा, हर बेटी की मैं बात करूं एक अपनी अपनी जगह सबकी बातें हैं, लेकिन जिस मंजू की बात सुनी, एक हमारी सरपंच बहन आई MBA क्वालिफाइड, मैं सोच रहा था कि
इस प्रकार की अगर हमारी बेटियां असेंबली और पार्लियामेंट जाने के बारे में यदि कम सोचे और अपनी यात्रा यदि गांव से शुरू करें तो मुझे लगता है कि हमारा जो गणतंत्र स्वरूप है संविधान का न केवल वो बदलेगा, समाज बदलेगा और पूरा देश बदलेगा। अभी एक हमारी डिटेक्टिव बहन आई तो मुझे भी लगा कि राष्ट्रपति भवन में, वैसे नॉर्मली यहाँ पर आप सब लोग आए हैं, देर आर सम ऑफिशियल डिटेक्टिव्स ऑलरेडी देर, लेकिन आप सब ने किसी न किसी एक जो ट्रेडिशनल बैरियर्स होते हैं उनको तोड़ करके आप आगे निकली, और सबसे बड़ी चिंता इस देश में, क्योंकि सबके संस्कार इसी प्रकार के पड़े हुए हैं, माँ बाप की चिंता होती है उनकी अपनी बेटी की सेफ्टी की, सिक्योरिटी की। लेकिन इन सब को आपने ताक पर रख दिया। अभी कुछ दिन पहले एक गुजरात के सूरत की बेटी थी, सी वॉज ए पैरा ओलंपिक एंड स्टार्टेड हर जर्नी ऑन मोटरसाइकिल फ्रॉम सूरत, वेंट अप टू गुवाहाटी, सी वॉज पासिंग थ्रू दिल्ली। उसने कहा कि हमारी 11,000 किलोमीटर की यात्रा पूरी हुई है, अभी 6,000 और बाकी है। उसका मैंने जो एक्सपीरियंस सुना और उसके बाद में एक नट सेल में उसने कहा कि मुझे जब बताया गया कि आप बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश से जब आप निकलेंगे तो शायद आपकी आबरू खतरे में है, आपकी ज़िंदगी खतरे में है, आपकी मोटरसाइकिल खतरे में है, लेकिन मैं आज कह सकती हूँ कि जिस रास्ते से भी मैं गुजरी मेरा सम्मान भी हुआ, लेकिन उन सब के बावजूद मैं कह सकता हूँ कि इंडिया इज द ओनली प्लेस वेयर वीमेन आर मोर सेफर। ये उसकी एक अपनी कहानी थी। और सबकी कहानी सुनने के बाद में ये मैं कह सकता हूँ कि आप ईच ऑफ वन यू हैव बिकम एंड यू आर एंड यू विल कंटिन्यू टू बी एन इंस्पायरेशन फॉर एवरीबॉडी। जिस बेटी की, जिसने कि आईएएस हम सब लोग जानते हैं और जो समाज का एफ्लुएंट क्लास है वो यही सोचता है कि सर्विसेज में अगर भेजना है अपने बेटा बेटी को, द बेस्ट वन दैट इज द इंडियन अलाइड सर्विस, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज एंड अलाइड सर्विसेज। लेकिन कभी कोई नहीं कल्पना कर सकता है कोई फिजिकली डिसेबल्ड पर्सन भी, और मैं तो भारत सरकार में उन अधिकारियों की भी मैं प्रशंसा करूंगा जिन्होंने इस बेटी के इन सब चीजें फिजिकली डिसेबल्ड को देखते हुए भी उसको आगे बढ़ाया, उसकी मदद की। अलग अलग
असामान्य क्षेत्रों में अपनी अमिट छाप छोड़ने वाली महिलाओं को सम्मानित करने का ये जो कार्यक्रम, इसकी पहल की, उसका श्रेय हमारी मेनका जी को जाता है। मैं इसके लिए उनकी प्रशंसा करता हूं। सभी जानते हैं कि दो नोबेल पुरस्कार पाने की उपलब्धि सबसे पहले एक महिला को मिली थी, और वो थी मैडम क्यूरी, जिसने विज्ञान जगत में अद्वितीय योगदान देकर पूरी दुनिया के सामने महिलाओं की प्रतिभा की श्रेष्ठता कोई नहीं कह सकता। नॉर्मली हम सबके बीच में, फैमिलीज में भी नॉर्मली लोग कहते हैं यस आवर सन्स आर मोर इंटेलिजेंट, मोर कैपेबल, लेकिन आप सब ने उन जो ये हमारी ट्रेडिशनल जो मान्यताएं हैं उनको आप सब लोगों ने तोड़ा है। और ये कहा जा सकता है कि जब अवसर मिलता है, वंस यू गेट द अपॉर्चुनिटी, महिलाएं असाधारण उपलब्धियां हासिल करने में सबसे आगे होती हैं। आज हमारे देश में महिलाएं राज्यपाल भी हैं और एक महिला राज्यपाल को नियुक्ति करने का अवसर मुझे कल ही मिला, मध्य प्रदेश की जो नई राज्यपाल बनी है श्रीमती आनंदीबेन पटेल, गुजरात की हैं, केंद्रीय मंत्री भी हैं, उच्चतम न्यायालय की न्यायाधीश, और इस प्रकार से जो बड़े बड़े पद, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, चंदा कोचर जी के नाम को हम सभी लोग जानते हैं, शिक्षा, कला, चिकित्सा और खेलकूद जैसे क्षेत्रों में भी इन सभी लोगों ने जो पारंपरिक हमारी रेखाएं हैं उनको पार करते हुए फाइटर पायलट और रक्षा वैज्ञानिक के रूप में भी अपना योगदान दिया। टिल यस्टरडे वी यूज टू नो दैट इन इंडिया देयर इज ओनली वन मिसाइल मैन, एंड इंसिडेंटली ही हैपेंड टू बी माय प्रेडिसेसर डॉक्टर कलाम, लेकिन आज आप सबके बीच में यहां बैठी हुई है टेरी थॉमस, होम वी आल्सो कॉल मिसाइल वीमेन। इनफैक्ट इंसिडेंटली आई हैपन टू मीट हर इन ए यूनिवर्सिटी कन्वोकेशन प्रोग्राम इन आगरा, आई थिंक लास्ट मंथ ऑन 5th of December, इज दैट सो? थैंक यू। तमाम चुनौतियों के बावजूद हासिल की गई आप सभी महिलाओं की असाधारण उपलब्धियां हम सबके लिए गौरव की बात है। महिलाओं की तरक्की ही किसी भी देश या समाज की प्रगति का मापदंड होता है। हमारे देश में महिलाओं की भागीदारी से जुड़े कुछ बहुत अच्छे बदलाव दिखाई दे रहे हैं, जिन्हें आप सबके साथ मैं साझा भी करना चाहूंगा। मैं कई विश्वविद्यालयों और संस्थानों के दीक्षांत समारोह में भाग लेने का मुझे मौका मिला, और अधिकांश यूनिवर्सिटीज में जो गोल्ड मेडलिस्ट जो हमें मिली या मिले, उन सब में हमारी बेटियों की संख्या अधिक थी, और कहीं कहीं तो 2 गुने से भी अधिक होती थी। इससे जो दिखता है वो भारत के भविष्य की एक झलक दिखती है। हम सब जानते हैं कि जब से प्रधानमंत्री जी अपनी कई योजनाएं उन्होंने शुरू की, एक योजना
विशेषकर हमारी महिलाओं के लिए जनधन योजना, जिसमें कि बताया गया है कि लगभग 30 करोड़ खाते खोले गए, और जो एक सर्वेक्षण आया है उसमें ये कहा गया है कि इन खातों में आधे से अधिक अर्थात 52% खाते जो हैं वो हमारी बहनों के नाम पर है। ग्रामीण भारत में पंचायती राज संस्थाओं के जरिए 10 लाख से भी अधिक महिलाएं सत्ता और शासन की जिम्मेदारियों को प्रभावशाली तरीके से निभा रही हैं। इस तरह समाज के विभिन्न स्थलों पर महिलाओं की भागीदारी में बढ़ोतरी हो रही है, लेकिन ये भी हम जानते हैं कि पूर्वाग्रह की मानसिकता के चलते हुए आज भी महिलाएं घरेलू हिंसा का शिकार होती हैं। सड़कों पर, दफ्तर, बाजारों में, यात्रा करने में और समारोह में वो अपने को असुरक्षित भी महसूस करती हैं। ये हम सब के लिए एक चिंता का विषय है। इस असुरक्षा को दूर करना सरकार का के साथ साथ समाज के हर तबके की भी जिम्मेदारी है। मैं समझता हूं कि जिस रफ्तार से महिलाएं सशक्त होंगी और विभिन्न क्षेत्रों में आगे बढ़ेंगी, उसी गति से हम एक अधिक संवेदनशील और न्यायपूर्ण समाज की ओर आगे बढ़ेंगे। समग्र विकास के लिए महिलाओं का सशक्त होना बहुत जरूरी है। जहां महिलाएं अपने बारे में तथा परिवार और समाज के बारे में खुद फैसले ले सके, ऐसा माहौल तैयार करना ही विमेन एम्पावरमेंट का मुख्य उद्देश्य है। इसके लिए जरूरी है कि महिलाओं के सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक और कानूनी अधिकार पुरुषों के बराबर रहें। महिलाएं स्वाभाविक रूप से बहुआयामी प्रतिभा की धनी होती हैं। उनको आर्थिक रूप से स्वावलंबी बनाने और हमारे देश की अर्थव्यवस्था को और अधिक मजबूत बनाने में उनकी इस क्षमता का प्रभावी तरीके से उपयोग होना चाहिए। उन्हें परिवार के दायरे से बाहर निकलकर अपना योगदान देने और अपनी पहचान बनाने के लिए प्रेरित करना होगा। सामान्य महिलाओं के हुनर को पहचानने और उसे निखारने में उनकी मदद करने की जिम्मेदारी हम सब की है। यहाँ उपस्थित आप जैसी असाधारण महिलाएं देश की अन्य महिलाओं के लिए प्रेरणा का स्रोत है। आप उन्हें हौसला बनाए रखने और अपने हुनर को निखारने की सीख दे सकती हैं। आप सभी ने भी यही किया और अपनी पहचान बनाई। आप सभी ने कुछ बड़ा या नया करने का लक्ष्य बनाया। उस लक्ष्य पर अपने आप को पूरी तरह फोकस्ड या केंद्रित करते रहे, हर परिस्थिति में आत्मविश्वास बनाए रखा और अपने सपनों को पूरा करके दिखाया। यही प्रेरणा आप अन्य बहनों को दे सकती हैं। अपने लक्ष्य के लिए पूरी तरह समर्पित होने की सलाह देते हुए स्वामी विवेकानंद ने कहा था, टेक एनी वन आइडिया, मेक दैट वन आइडिया योर लाइफ, थिंक ऑफ इट, ड्रीम ऑफ इट, लिव ऑन दैट आइडिया अलोन, लेट द ब्रेन, मसल्स, नर्व्स, एवरी पार्ट ऑफ योर बॉडी बी फुल ऑफ दैट आइडिया एंड जस्ट लीव एवरी अदर आइडिया अलोन। This is the way to success. मुझे विश्वास है कि आप जैसी प्रेरक महिलाओं से सीख लेकर अनेकों महिलाएं अपने जीवन में आगे बढ़ेंगी और आपकी तरह असाधारण सफलताएं प्राप्त करेंगी। मैं एक बार फिर यहाँ उपस्थित सभी विमेन अचीवर्स का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। ऐश्वर्या राजी भी बैठी हुई सामने।
आपको तो सभी लोग जानते हैं, उसका चैनल दूसरा है, मीडिया का चैनल, सिनेमा का चैनल है। लेकिन जिनके कामों को नहीं जानते वो भी आज अपने बीच में है। मैं आप सभी के जो प्रयास है उनके लिए मैं, मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं भी है। अपनी मेनका जी की मैं, उन्होंने जो पहल की है उसकी मैं पुनः सराहना करता हूं। राष्ट्रपति भवन आप सबका भवन है, यहां आपका न केवल आज स्वागत है बल्कि जब भी आपको सुविधा हो आप आएंगी, आपका स्वागत होगा। बेहतर भारत के निर्माण की दिशा में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा इस प्रकार की जो पहल की जा रही है वो पहल भविष्य में भी जारी रहे, उनको भी मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं, धन्यवाद, जय हिंद। I now would like to invite Sri Rakesh Srivastav, Secretary, Ministry of Women and Child Development, to propose the vote of thanks. Mananiya Rashtrapati Mahoday, Mananiya Shrimati Kovind, Mananiya Mantri Ji, Mahila evam Bal Vikas Mantralay, evam Sammanit Atithi Gan, Mahoday aaj yahan par upasthit hain वो असाधारण महिलाएं जिन्होंने अपने अपने कार्यों से, अपने जीवट से, अपनी कड़ी मेहनत से समाज के उन सभी बंधनों को तोड़ते हुए अपने अपने क्षेत्र में अग्रणी स्थान प्राप्त किया है और समाज में एक अपना मुकाम बनाया है। मैं आपको सभी, आप सभी को मंत्रालय की ओर से अपनी शुभकामनाएं देता हूं। माननीय महोदय, मैं तहे दिल से आपका भी आभार व्यक्त करता हूँ, आपने हमारे मंत्रालय से संबंधित सभी कार्यक्रम जब कभी हम आपके सम्मुख उपस्थित हुए आपने हमारे लिए समय निकाला और हमारा मार्गदर्शन दिया, अपने आशीर्वचन से हमको आपने सम्मानित किया, आज भी आपने बहुत अच्छे संदेश हमें दिए हैं। मैं समझता हूँ इसको हम अपनी जिंदगी में उतारेंगे और लाभान्वित होंगे। महोदय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय महिलाओं एवं बच्चों के लिए अनेक कार्यक्रम हम लोग करते हैं जिसमें से न्यूट्रिशन है और मातृवंदना योजना है। इसके अलावा जो एक बहुत महत्वपूर्ण कार्यक्रम है वो विमेन एम्पावरमेंट का है और महिला सशक्तिकरण एक हमारे मंत्रालय का बहुत अभिन्न अंग है और उसके लिए हम लोग कई कार्यक्रम चला रहे हैं। आपको महोदय ये जानकर खुशी होगी कि हम लोगों ने अपने मंत्रालय में एक नारी पोर्टल चालू किया है, तो नारी पोर्टल से कोई भी महिला केंद्र सरकार या राज्य सरकार के जितने भी कार्यक्रम हैं उसकी जानकारी एक प्रेस ऑफ द बटन में उनको वो प्राप्त हो जाएगी। जैसे पासपोर्ट कैसे बनाना है, आधार में अपना नाम किस तरीके से जुड़वाना है, आधार का कार्ड कैसे बनवाना है, बैंक अकाउंट कैसे खोलना है, ये सारी जानकारी एक जगह मिलेगी। और इसका कुछ महीने पूर्व ही इसको लॉन्च किया है और मैं समझता हूँ कि इससे महिलाओं को बहुत जानकारी मिलेगी और वो एक सशक्तिकरण में एक इम्पॉर्टेंट कदम होगा जो हम लोग मंत्रालय की ओर से इसको हम लोग ने किया है। इसके साथ ही महोदय, आपने ये भी कहा कि जो महिलाओं की सेफ्टी और सिक्योरिटी के कंसर्न्स हम लोगों को हैं उसके लिए भी हमारा मंत्रालय काफ़ी जागरूक है और हम लोग एक पैनिक बटन की तरफ अग्रसर हैं और अगर सब कुछ कार्यक्रम के अनुसार रहा तो उसके 26 जनवरी से सर उसके हम लोग यूज़र ट्रायल स्टार्ट करेंगे यूपी में और अगर वो सक्सेस हो जाता है तो उसका विधिवत उद्घाटन कराने के बाद उसको पूरे देश में लागू करेंगे और उस पैनिक बटन के लागू हो जाने के बाद
महिला सुरक्षा में एक बहुत बड़ा कदम, हम एक मील का पत्थर वो साबित होगा और हम उसमें कोशिश कर रहे हैं कि उसको हम जल्दी से जल्दी इम्प्लीमेंट करें। एक बार पुनः मैं माननीय राष्ट्रपति महोदय का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने आज हमारे लिए समय निकाला और हमें मार्गदर्शन दिया। और मैं माननीय महोदय आपको अपनी ओर से और मंत्रालय की ओर से आश्वासन देना चाहूंगा कि महिला सशक्तिकरण के संबंध में जो भी आपके निर्देश होंगे उसका हम लोग पालन करेंगे और हमारी कोशिश ये रहेगी कि इस देश में महिलाएं और बच्चे और अधिक समृद्धशाली और अच्छे वातावरण में रहें, ताकि इस देश में विकास का एक अच्छा वातावरण निर्मित हो और देश आगे से आगे प्रगति करे। धन्यवाद। जय हिंद।